दोस्तों आखिर बादशाह और एलविश यादव में ऐसा क्या रिश्ता है जिसके चलते बादशाह ने एलविश यादव के बिग बॉस ट्रॉफी जीतने पर इतनी बड़ी बात कह डाली और साथ ही बादशाह एलविश यादव को अपना भाई क्यों मानते हैं? क्योंकि बात करें बादशाह और एलविश यादव की तो दोनों का ही काम और दुनिया बहुत अलग है। बादशाह बॉलीवुड में काम करते हैं सिंगर और रैपर के तौर पर, वहीं एलविश यादव यूट्यूब पर अपनी वीडियोस बनाते हैं, व्लॉग्स बनाते हैं और रोस्टिंग करते हैं। लेकिन जब एलविश यादव बिग बॉस में एज ए कंटेस्टेंट आए तो बादशाह ने भी एलविश यादव के सपोर्ट में अपने फैंस को वोट करने के लिए कहा और ये भी कहा कि वो मेरा छोटा भाई है और जनता उसको ही जिताना है। देखिए ये बात खुद बादशाह ने लाइव आकर कहा है कि मैं एलविश से इतना प्यार इसलिए करता हूँ क्योंकि जब किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया था तब एलविश ने मेरा साथ दिया था और उस दिन मैंने ठान लिया था कि एलविश यादव के मैं साथ हमेशा कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहूंगा, चाहे बुरा वक्त हो या फिर अच्छा वक्त हो। और फिर उन्होंने वो किस्सा भी बताया जहां पर एलविश यादव ने बादशाह को सपोर्ट किया था। देखिए बादशाह का एक गाना आया था जिसका नाम था पागल और उस गाने के चलते बादशाह को बहुत ही ज्यादा ट्रोल किया गया था और पता नहीं क्या क्या ही सुनाया गया था। लेकिन उस दौरान एलविश यादव ने बादशाह के उस गाने को सपोर्ट ही नहीं किया बल्कि बादशाह को भी सपोर्ट करते हुए अपना बड़ा भाई बताया और कहा कि बादशाह बिल्कुल सही हैं। और दोस्तों बादशाह उस बात को भूले नहीं और कहा कि मैं कभी भी उन लोगों को नहीं भूलता जो मेरे बुरे वक्त में मेरे साथ रहते हैं और एलविश मेरे बुरे वक्त में मेरे साथ खड़ा रहा, इसलिए मैं हमेशा ही उसके साथ खड़ा रहूंगा। और दोस्तों सुनने में तो ये भी आ रहा है कि बहुत जल्द एलविश यादव और बादशाह का एक तगड़ा गाना भी आने वाला है जहां पर एलविश यादव एज एन एक्टर उसमें परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई देंगे और बादशाह सिंगिंग और रैपिंग करते हुए दिखाई देंगे। तो दोस्तों क्या आप इस खतरनाक कॉम्बिनेशन के लिए तैयार हैं या नहीं? अगर तैयार हैं तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में सिस्टम लिखकर अपनी हाजिरी जरूर लगा देना और साथ ही वीडियो को प्यार देने के लिए लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। इसी के साथ मैं आपसे लेता हूं अलविदा, मिलता हूं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।